नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर पवन वासनीवाल आपका स्वागत करता हूं, वेलकम करता हूं। दोस्तों, जब अपन बच्चों की बात करते हैं, आजकल बच्चों के साथ बड़ी प्रॉब्लम चल रही है। जैसे कई बच्चों को बुखार आ रही है, जुकाम हो रहा है, जुकाम के साथ उन बच्चों को खांसी भी हो रही है। खांसी खांसते बच्चों को गले में दर्द होने लग जाता है और खांसते खांसते कई बच्चों की उल्टी भी होने लग जाती है। कई बार बच्चों को दस्त होने लग जाती है। इस वजह से बच्चों को बहुत ज़्यादा थकान रहने लग जाती है और बच्चों को ना खाना खाया जा रहा है। इसका मतलब ये हो गया बच्चों को दोस्तों निमोनिया हो चुका है, क्योंकि ये सारे के सारे लक्षण निमोनिया के होते हैं दोस्तों। अपन बात करते हैं आज निमोनिया के ही इलाज की, मतलब इसका किस तरह से ट्रीटमेंट किया जाता है दोस्तों। तो अपन बात करेंगे किस किस बातों की, क्या इसमें सावधानी रखनी चाहिए, हम घर पर कैसे देखभाल करें, इसमें कौन कौन सी जनरल दवाइयाँ दी जाती हैं, कितनी डोज देनी चाहिए, दवाई कौन कौन सी ब्रांड्स की खरीदनी चाहिए, टॉप ब्रांड्स कौन कौन सी होती है और कौन सी बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों, इस सारी बातों का मैं आपको जवाब देने वाला हूं, तो पूरा वीडियो देखें। वीडियो को आगे चलने से पहले मैं आपको जरूर बोलूंगा, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को इनेबल कर लें, क्योंकि आपको सारे के सारे वीडियो आपको इन्फॉर्मेशन जरूर मिलेगी दवाइयों के बारे में, घरेलू नुस्खों के बारे में। तो यहाँ पे अपन आज शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जैसा कि इसमें क्या सावधानी रखनी चाहिए, तो जब बात सावधानी की आती है तो आपको बच्चों को वैक्सीन लगवाना चाहिए। कौन सा फ्लू का वैक्सीन आता है जो हर साल लगता है, तो आपको बच्चों को वैक्सीन लगवा लेना चाहिए। जब यदि न्यूमोनिया हो गया है तो ऐसी सिचुएशन में बच्चों को मैक्सिमम कोशिश करें उसको आराम दें। जब भी बच्चा छींके या कुछ नौजी आए तो बच्चों को कपड़े या टिश्यू का उपयोग करना सिखाएं। और जब भी बच्चा छींके या इस तरह का करे तो हाथ धोने के उसको प्रैक्टिस करवाएं, हाथ जरूर धोएं। और घर में धुआं रहित घर रहें, क्योंकि यदि धुआं ज़्यादा होगा तो बच्चों को प्रॉब्लम ज़्यादा होगी। मतलब स्मोकिंग रहित वाली सिचुएशन रहनी चाहिए। और घर उस टाइम पे बच्चों को घर में ही रखें, स्कूल ना भेजें और घर में ही उसका अच्छे से देखभाल करें। जब बात देखभाल की आती है तो हमें घर पे कैसे देखभाल करनी चाहिए दोस्तों, तो बात आती है सबसे पहले उसका बुखार का जो टेम्परेचर वो नापते रहें। हर 6 घंटे में एक चार्ट बनाएं ताकि वो बच्चे को बच्चे का मेंटेन रहे। और जब डॉक्टर से कंसल्ट करें, बच्चे को घर पे जितना हो सकता है उसको पेय पदार्थ पिलाएं और खाना खिलाते रहें, उसकी मनपसंद का खाना खिलाएं और नियमित दवा देते रहें। और ज़्यादा यदि तबीयत खराब हो जाती है तो आपको इमीडिएटली डॉक्टर के साथ कंसल्ट करना चाहिए ताकि बच्चे के साथ ज़्यादा दिक्कत ना हो। दोस्तों, अब अपन बात करते हैं बच्चों को कौन सी दवाई दी जाती है ऐसी सिचुएशन में। तो सबसे पहले आती है दोस्तों पैरासीटामोल, जो फीवर के लिए यूज होती है या बॉडी में बहुत ज़्यादा दर्द वगैरह हो रहा है तो उसमें बहुत अच्छा रिलीफ करती है। उसी के साथ में जब बच्चे की जुकाम या नोजी या इस तरह की सिचुएशन आती है तो मोन्टेलोकास्ट और लिवोसिट्रिजिन का जो कॉम्बिनेशन आता है वो जनरली बच्चों को दी जाती है, जिससे उनको बहुत अच्छा रिलीफ मिलता है। दूसरा होता है साल्ब्यूटामोल। जो साल्ब्यूटामोल क्या करता है, यहाँ पे हमारी क्या ब्रोंकस वाली एरिया को क्या करता है, इसमें रिलैक्स कर देता है, जिसकी वजह से बच्चों को क्या होता है, खांसी कम चलती है। बच्चा खांसी कम करेगा तो दिक्कत नहीं होगी। यदि बच्चे को इन्फेक्शन हो गया हो गले में तो उस टाइम पे बच्चे को क्या दिया जाता है, एजिथ्रोमाइसिन नाम की एक एंटीबायोटिक दी जाती है। इन दवाइयों के बारे में मैंने कंप्लीट इन्फॉर्मेशन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, वहां पे जाके आप पूरी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिले। दोस्तों, अब बात करते हैं इसकी कितनी डोज दी जानी चाहिए। जब बात डोज की आती है तो सबसे पहले मैं बात कहूंगा बच्चे की उम्र कितनी है, महीने में है, ईयर्स में, वो डिपेंड करता है। बच्चे का वजन कितना है, 5 किलो है, 10 किलो है, 15 किलो है, 20 किलो, उस पर डिपेंड करता है। उसको कुछ तरह की बीमारी है और साथ में कोई बीमारी तो नहीं है। इसीलिए दोस्तों क्या यहाँ पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा, मोन्टेलोकास्ट हो, चाहे लिवोसिट्रिजिन हो, साल्ब्यूटामोल हो, एजिथ्रोमाइसिन हो या पैरासीटामोल हो, इन सभी की जो डोज डिसाइड होगी इन सभी पैरामीटर के ध्यान में रखते हुए, न्यूमोनिया की कितनी सीवियरिटी है, न्यूमोनिया अभी कितना बच्चे को हो रहा है, उस लेवल को देखते हुए डोज डिसाइड की जाती है। तो जो डॉक्टर ने आपको बताया वही डोज आपको देनी चाहिए। दोस्तों, अब अपन बात करते हैं टॉप ब्रांड्स की। तो जब बात टॉप ब्रांड्स की होती है तो अपन सबसे पहले बात करेंगे पैरासीटामोल की। पैरासीटामोल में ड्रॉप्स की बात कर रहा हूँ। ड्रॉप्स उन बच्चों को दी जाती है जो जो बच्चे दवाई नहीं ले सकते, उनके मुंह में ड्रॉपर की सहायता से दवाई दी जाती है, जिसमें से कौन कौन सी, क्रोसिन आता है, कॉलपोल आता है और मेटासिन आता है। ये दवाई आपको उतनी ही ड्रॉप देनी है जितनी आपके डॉक्टर ने बताई है। अब अपन बात करेंगे दोस्तों सिरप की। तो जब सिरप की बात आती है तो सिरप भी अलग अलग स्ट्रेंथ में आती है। जैसे क्रोसिन 120 आती है, क्रोसिन डीएस नाम से आती है, उसी तरह से कालपोल 250 आता है और मेटासिन 120 आता है। तो ये भी डोज उसी हिसाब से दी जाती है, बच्चों की उम्र और उसके वजन के हिसाब से।
उसी तरह से दोस्तों मोंटेलोकास्ट और लिवोसिट्रीजिन की भी सिरप आती है, जिसमें मोंटेर एलसी किड के नाम से आता है, टेलेकेस्ट एल के नाम से आता है, एल मोंटस आता है और मोंटेकॉप के नाम से आता है। ये लिवोसिट्रीजिन दोस्तों उन बच्चों को दी जाती है जिनके जुकाम ज़्यादा हो रही है, नोजी बहुत ज़्यादा आ रहा है। उसी तरह से मोंटेक एलसी किड के नाम से आता है, ओडिमोंट एलसी सिरप के नाम से आता है। ये सारी की सारी दवाइयाँ जो लीडिंग ब्रांड्स है, मैं ये नहीं कह रहा कि कुछ ब्रांड्स नहीं बोले या मैंने नहीं बताए, ये ब्रांड्स लीडिंग है। इनके अलावा भी बहुत सारी ब्रांड्स और आती है दोस्तों। अब मैं बात करता हूँ साल्ब्यूटामोल सिरप की, जिसमें लिवोलिन और अस्तालिन के नाम से आता है। लिवोलिन में लिवोसाल्ब्यूटामोल होता है, मतलब वही साल्ट होता है, और अस्तालिन में साल्ब्यूटामोल होता है, और ये दोनों ही बहुत अच्छा काम करती है। ये हमारी ब्रोंकस में जो खांसते खांसते ये एरिया सिकुड़ जाता है, उस एरिया को क्या करता है, थोड़ा सा रिलैक्स कर देती है, जिससे बच्चे को बहुत रिलैक्स मिलता है और बच्चे को खांसी कम चलती है। उसी तरह से दोस्तों एजिथ्रोमाइसिन की बात आती है। एजिथ्रोमाइसिन सिरप भी अलग-अलग स्ट्रेंथ में आती है। जैसे एजिथ्राल 100 और एजिथ्राल 200 के नाम से आती है। उसी तरह से सिप्ला की एजी 100 और एजी 200 आती है। ड्राई सिरप के फॉर्म में आता है। इसका मतलब इसको पानी डाल के मिक्स करना होता है दोस्तों, और इसको अच्छे से ध्यान रखना होता है। उसी तरीके से एजिलाइड 200 और एजिलाइड 100 के नाम से आता है। एजिलाइड के साथ में एजीबेक्ट 200 और एजीबेक्ट 100 के नाम से आता है। इसके बारे में मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है दोस्तों। इसके साथ में कहूँगा उन लिंक पे जाएं और पूरी इन्फॉर्मेशन लें, ताकि आपको कोई इन्फॉर्मेशन छूटे नहीं। आपको घर में कौन कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए वो भी मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। जब बच्चे को निमोनिया हो जाए तो डॉक्टर की सलाह से दवाई दें और उसी के अनुसार डोज दें। जब डोज देते हैं तो आपको एमएल में नापना है, तो डोजिंग कप को यूज करें, या इस डोजिंग स्पून के यूज ले सकते हैं, या ऑरेंज सिरिंज ले सकते हैं, या मेडिसिन ड्रॉपर ले सकते हैं दोस्तों। ये मेडिकल स्टोर पे मिल जाती है, जिनसे हमें बच्चे को दवाई देने में बड़े आसानी होती है। इन्हीं से आपको वही मेजर करके उतनी ही देनी चाहिए, ताकि बच्चे को जल्दी आराम मिले और ज़्यादा डोज नहीं मिले, ना कम डोज देनी चाहिए, क्योंकि प्रॉपर डोज देंगे तभी बच्चे को परफेक्ट आराम आएगा। ज़्यादा डोज दे देंगे तो बच्चे को टॉक्सिसिटी वाली दिक्कत हो जाएगी, तो बहुत ज़्यादा तबीयत खराब हो सकती है। तो आपको ज़्यादा डोज बिल्कुल भी नहीं देनी, कतई नहीं देनी। यदि इन दवाइयों से आपको बच्चे को एलर्जी है, तो वो भी दवाई नहीं देनी, डॉक्टर के कंसल्टेशन से ही दवाई देनी चाहिए। दोस्तों लास्ट में आपसे एक जरूर कमेंट चाहूंगा, ये जानकारी के बारे में जो मैंने आपको दी है, जो नॉलेज दिया है, वो आपको कैसी लगी जरूर बताएं। आपको नेक्स्ट वीडियो किसका चाहिए वो भी जरूर लिखें इसमें, और कौन सी डिजीज के बारे में जानना है वो भी जरूर लिखें, कौन से घरेलू नुस्खे के बारे में जानना है वो भी जरूर लिखें दोस्तों। यहीं पे मैं आपसे जरूर बोलूंगा, जब भी आप कोई दवाई लेते हैं डॉक्टर की सलाह से लें, और उचित फार्मासिस्ट से ही दवाई लें, क्योंकि फार्मासिस्ट आपकी दवाई के बारे में पूरी नॉलेज देगा, और पूरी नॉलेज के साथ में आप यहीं पे जरूर बोलूंगा दोस्तों, यदि अभी भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को इनेबल कर लें। और यदि आप इस काम को सपोर्ट करना चाहते हैं तो आपको थैंक्स को बटन दबाना चाहिए दोस्तों। इसी के साथ मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा। थैंक यू वंस।